तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा कीबोर्ड का बॉक्स है और इसके दो मॉडल आते हैं, एक ब्लू स्विच वाला आता है और एक ऑटो में रेड स्विच। तो हमारा वाला जो है ऑटो में ब्लू स्विचेस है, जैसे कि हम इसके साइड में देख सकते हैं। और बैक में कुछ नहीं, बस स्पेसिफिकेशंस और सम शॉर्टकट्स फंक्शन की दी हुई है और कुछ नहीं है इसमें ज़्यादा ख़ास। तो चलिए अब हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो इसकी ये सील खोल देते हैं और तो गाइस जैसे बॉक्स ओपन करने के बाद सबसे सामने जो आता है हमारा वो है कीबोर्ड। वो भी अच्छा, पैकिंग तो अच्छी की है, सॉफ्ट थर्माकोल भी लगे ताकि कोई प्रोडक्ट को डैमेज ना पहुँचे। और इसके साथ ही साथ अंदर हमें मिलता है ये USB केबल मिलता है 1.5 मीटर का, USB टाइप C पोर्ट है ये। और हमें वारंटी कार्ड ये, और साथ में इसमें शॉर्टकट भी फंक्शंस और ट्यूटोरियल सब दिया हुआ है। और जो तीसरा हमें मिलता है ये कुछ है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से कुछ कार्ड है कोई। चलिए ये सब को हम साइड में रखते हुए जाते हैं अपने कीबोर्ड को कनेक्ट। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये कीबोर्ड का रिव्यू ये। और गाइस ये मैं बहुत हैवी कीबोर्ड है ये, मैंने उठाया 1.5, इसका मतलब जो ऑनलाइन है इसका वेट दिया हुआ है 0.5 kg। तो इसकी कीज़ देख लीजिए, ये है आता है हमें ब्लू स्विच और रेड स्विच। हमारा वाला ब्लू स्विच है, तो ये साइड से एलिवेटेड है। और बैक में हमें कोई हाइट एडजस्टमेंट नहीं मिल रहा है। तो ये टाइप सी का हमारा पोर्ट है जहाँ हमें प्लग करना है। ओवरऑल कीबोर्ड तो अच्छा है। तो चलिए अब इसे हम अपने PC से कनेक्ट करके देख लेते कैसा दिखता है। तो वैसे आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने अपना कीबोर्ड अब डेस्कटॉप से कनेक्ट कर चुका है और इसकी लाइटिंग भी चालू हो चुकी है। तो ओवरऑल जो फर्स्ट इम्प्रेशन है वो भाई एक नंबर है, जो बहुत ही अच्छे लगे इसके लुक्स, इसका डिज़ाइन, इसका वेट 1/2 kg के अक्रॉस है कुछ आसपास। और इसके लाइट इफेक्ट्स भी बहुत सारे हैं इसमें। लेकिन जो इसमें एक अच्छी बात नहीं लगी वो मुझे, वो जो इसकी वाइट कीज़ है, जो FN दबा के जो हमें की प्रेस करना है ना, वो उस पर बैकग्राउंड में लाइट नहीं है क्योंकि ये ऊपर से लिखी हुई है और ये डबल कोटेड नहीं है। तो इसके चांसेस है ये यूज़ करने के टाइम बाय टाइम मिट भी सकती। लेकिन मैं बहुत जल्द इसका भी एक सोल्यूशन आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। ये है हमारा ब्लू स्विच है, ब्लू स्विच MP 1300 मिनी। तो इसके चलिए साउंड सुनते हैं। चलिए गाइज मैं आपको इसकी लाइट की पावर बताता हूँ। ऐसे में समझ नहीं आ रहा है, मैं लाइट को ऑफ कर देता हूँ ताकि आपको बराबर से समझ आए कि आखिर में कितनी इसकी लाइट की जो पावर है। तो जैसे कि आप गाइज देख सकते हैं इसकी लाइट की ज़्यादा पावर भी नहीं है और बहुत कम भी नहीं है, एकदम अच्छे से विजिबल है। तो इसके लिए मैं एवरेज है, सही है, अच्छा है। अगर इससे पहले अगर आप लोगों ने कभी भी मैकेनिकल कीबोर्ड ना यूज़ किया तो भाई यकीन करिए कि आपका फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ही अच्छा होने वाला है। और इस पर जो टाइपिंग करने का जो एक्सपीरियंस है ना वो मेम्ब्रेन से कहीं ज़्यादा अच्छा है। इसमें टाइपिंग के फील भी बहुत अच्छा आता है और उसमें वर्ड्स भी एकदम ईजी होता है टाइप करने। तो गाइज बात कर लेते हैं अब इसकी प्राइसिंग की। ये मैंने ऑफलाइन बाय किया है 1700 का ब्लू स्विचेस। रेड स्विचेस का भी यही प्राइस था तो मैंने ब्लू स्विचेस प्रीफर किया। वाइल जो ऑनलाइन है, ऑनलाइन रेट इसके ब्लू स्विचेस के ज़्यादा है। ऑफिशियल वेबसाइट पे इसकी ब्लू स्विचेस के 2400 के अक्रॉस है कुछ। और रेड स्विचेस के अमेज़ॉन पे अगर आप देखें तो 1700 है। तो इसके हिसाब से मुझे ऑफलाइन में 1700 रेड स्विचेस के प्राइस पे मुझे ब्लू स्विच वाला मिल गया, जो कि बहुत अच्छा है। और ओवरऑल ये कीबोर्ड बहुत अच्छा है, इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, ना फ्लेक्स नहीं होता है और ये हैवी है। और ये मेन बात हॉट स्वैपेबल है, इसकी बटन्स आप स्वैप कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो गाइस मैं इसको यूज़ करने के बाद इसका रिव्यू दूंगा। वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।